भाई टूल किट तो बहुत सारे लोग बेच रहे हैं लेकिन अपनी टूल किट को टेस्ट कोई नहीं करता। तो आज हम टूल किट लेकर आए हैं हम पावर की। इसके एयर कंप्रेसर को आज हम टेस्ट करेंगे। हमने गाड़ी के जो टायर है उसको खुद फ्लैट किया है। फ्लैट करने के बाद इस टूल किट में मौजूद जो एयर कंप्रेसर है उससे इसमें हवा भरेंगे और उसके बाद आपको इसके रिजल्ट चेक करवाएंगे। एयर कंप्रेसर हमने जी टूल किट से निकाल लिया है। ड्यूल सिलेंडर एयर कंप्रेसर है। अब इसको गाड़ी के टायर पे लगाते हैं और गाड़ी के टायर में हवा भरते हैं।